Yes. Listen here. Ram is going to school. I want to change this sentence as a question tag, right? So this is very easy manner, easy rules, easy method. First, allow you have to take the verb. Is each, right? Next step. If this, yeah, I'm going to school. If this sentence is already negative, sir, who is speaking? It I hear. Some noise are coming very fast, so it is not well during the teaching time. So I am going to mute all, right? Only see here. Ram is going to school. As you are seeing here, that the sentence is assertive and also in the affirmative, right? It means in this sentence there is no given not. Not using not. यहाँ पे not का प्रयोग नहीं दिया गया. Affirmative है. तो इसमें rule होता है. If your sentence is affirmative, question tag will be negative. And if your sentence is negative, in that case your question tag will be affirmative, right? अब देखिए, this time this sentence is affirmative. तो first allow you have to take the verb. Each आपने कर दिया, right? And just after आपको करना है short form not. आपने ऐसे कर दिया and just like this, not हो गया. And just after subject. Subject is given here Ram. Ram is male. और यहां पर हमेशा always ये याद रखें, always remember, always if here is given any name, तो here you have to use the pronoun, personal pronoun related that particular name. If that name is belong to any male, that case you can use here he, and if there is the name of any female, in that case you have to use she. Otherwise here is given any non-living things. Suppose मान लीजिए आपको यहाँ पर दे दिया गया है, suppose any books, यहाँ पे books दिया गया होगा, तो you have also write here it, it, ये ध्यान देना होगा, right? So listen here, here is the subject Ram and this is the name, this is the man, so I will use here he. यहाँ देखिए, like this he and just here question mark. आपको इस तरीके से question mark का इस्तेमाल कर देना है. एक और example देख लीजिए आप. He was a king, right? First sentence and this is the second sentence. He was a king, right? इसको हम change करना चाह रहे हैं. Listen. तो first allow I have to take the verb was, right? Was, and you are seeing here that the sentence is in affirmative. Affirmative. तो यहां पे आपको करना है short for not and, right? Just after आपको subject लिखना है. In this sentence, already given the subject and subject is personal pronoun, right? तो आपको same he दिया हुआ है. You have to write here he and just after question mark. तो in this way you can change affirmative sentence like this in the question tag form. अब अगला हम आपको बता रहे हैं. Listen. Yes, Aryan Gupta. Aryan Gupta, do you want to ask? Yes. Bolio, what do you want to ask? आइए हम इनको देखते हैं, आप क्या करना चाह रहे. चलिए आर्यन गुप्ता, व्हाट इज योर आइडिया, क्या पूछना चाह रहे हैं, आस्क मी.
सर विच पेज नंबर? ये आपका पेज नंबर आपका है 12, 12 में दिया गया है करेक्ट यूज ऑफ द क्वेश्चन टैग. आप नीचे देखेंगे, यू कैन सी हियर इन माय बुक. मिल गया बेटा? यस सर. हाँ हाँ ठीक है, राइट. तो अभी हम ये एग्जाम्पल हम आपको अपने तरफ से दे रहे हैं, आपको अपना प्लान दे रहे हैं. इंक्रीजिंग द स्पीड कंप्यूटर बाय द मैम. देखते हैं, ये तो आपका अफर्मेटिव था. सपोज इफ योर सेंटेंस इज नेगेटिव, इन दैट केस हाउ कैन चेंज इनटू द क्वेश्चन के फॉर्म. लिसन, फ्रीक्वेंट हैंगिंग ऑफ द सिस्टम. यहाँ देखिए, यस सर. राम सर दिख रहा है तो हमने रमेश कर दिया. राम, रमेश डज नॉट एल आई विल लीव रोहितर. अरे सब राइट, ये ध्यान दीजिएगा. रमेश डज नॉट लीव हियर. You know Rohit. In Rohit. Right? If you want to change this sentence, Rohit. Question is, how Hello. You will change this? Hello. First off, you have to take the helping verb. Right? Helping verb इसको कर सकते हैं, जैसे आपको दिया गया इसमें डज. First off, you have to take here डज. D-O-E-S, does, right? He was seen all ladies negative. यहाँ पे not all ladies दिया गया है, तो आपको यहाँ पे not all ladies given the not, your question take also in affirmative. ये आपका negative है, तो ये affirmative बनेगा. Only I have taken does here. And just after subject is Ramesh, and Ramesh is the name, and also it belongs to male. So I will use here what personal pronoun he. यहाँ पे आपको he का इस्तेमाल करना है. And just after question take. I hope that you all will be understanding very completely and easily. Understanding or not, beta? Yes, sir. Yes, sir. एक बार. तो चलिए हम आते हैं सीधे कहां पर. आपको दिया गया इसमें, जैसे हमने आपको बता दिया इसमें, आफ्टर पॉजिटिव कमांड विल बी या वुड नॉट बोथ कैन बी यूज्ड. अपने बुक में देखिएगा, ये तो हमने इसमें बताए थे, इसमें यूज दिया गया है. थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है. यू कैन सी हियर इन द स्टार्टिंग आई एम यूजिंग हियर एम जस्ट आफ्टर गिवन हियर कमांड्स. आप वहां देखिए एक कमांड दिया गया है, यू कैन सी इन योर बुक. अब वहां पे देखिए, अगर इस प्रकार की सेंटेंस होगी, कमांड मीन्स इम्परेटिव, तो वहां पे कैसे करेंगे ध्यान दीजिएगा. जैसे आपको दिया गया है इसको सेंटेंस में, गो देयर. राइट, गो देयर फर्स्ट एंड सेंटेंस. सेकेंड सी डाउन. राइट, अगला थर्ड नंबर हो सकता है, मान लीजिए राइट डाउन. राइट योर नेम. कुछ भी सेंटेंस हो सकती है, इस प्रकार का कोई भी सेंटेंस हो सकती है. इफ यू वांट टू चेंज दिस टाइप द सेंटेंस इनटू क्वेश्चन टैग, हाउ यू कैन यूज हियर या व्हाट यू हैव टू यूज हियर, यू कैन सी इन द बुक. इसमें आपको लिखना होगा विल यू या वुड नॉट यू या वांट यू. सर वांट यू या विल यू. यस, विल यू या वॉन्ट यू भी कर सकते हैं. यू एल डी वुड नॉट एंड जस्ट आफ्टर यू, और इसके बाद आपको क्वेश्चन टेक का इस्तेमाल करना है. इसमें ध्यान देना होगा, आप इस्तेमाल कर सकते हैं और वुड नॉट यू भी कर सकते हैं. कैसे करेंगे इसको ध्यान दीजिए. लिसन हियर, जैसे आपको दिया गया फर्स्ट सेंटेंस गो देयर,
राइट द फर्स्ट सेंटेंस इज गो देयर तो यू नो ऑलरेडी दैट इन इम्परेटिव सेंटेंस द सब्जेक्ट यू ऑलवेज वुड बी हिडन मोड हमेशा जो है यू इसमें जो सब्जेक्ट होता है वह छिपा हुआ मोड में होता है किस में इन इम्परेटिव सेंटेंस इन इम्परेटिव सेंटेंस तो हम कैसे इसको चेंज करेंगे देखिए यहाँ पे दिया गया है विल यू या वुड नॉट यू तो हम इसमें कोई सा भी एक अकॉर्डिंग टू नीड यूज कर सकते हैं जैसे हम इसको चेंज करने जा रहे हैं गो देयर तो फर्स्ट अलाव हम क्या लेंगे जैसे ले लिया आपने विल राइट ये हमारी सेंटेंस जो है ध्यान दीजिएगा ये गो देयर दिया गया है इसमें निगेटिव नहीं है अगर इसको निगेटिव कब कहा जाएगा जब यहाँ पे आपको ऑलरेडी दिया होगा इस तरीके का जैसे डोंट गो देयर राइट तो देखिए यहाँ पे डोंट गो देयर दिया है तो आप इसको निगेटिव कहा जाएगा लेकिन अगर डू नॉट नहीं दिया इट मीन्स दिस इज द अफर्मेटिव निगेटिव नहीं तो यदि हमारी सेंटेंस अफर्मेटिव है तो फर्स्ट ऑल आप यू हैव टू यूज विल राइट विल यू विल यू अगर ये अफर्मेटिव नहीं अफर्मेटिव इस समय है तो यहाँ पे आपको शॉर्ट फॉर्म में कर देना है शॉर्ट फॉर्म आपको ऐसे नॉट और जस्ट आफ्टर आपको लिखना है यू वाई ओ यू और गुड आफ्टरनून सर आपको दिमाग में आ रहा होगा की फ्रॉम हियर गुड आफ्टरनून सर यू तो आई एम यूजिंग हियर यू इसलिए कि इन दिस द सब्जेक्ट यू इज ऑलवेज इन हिडन मोड इस वजह से हमने यहाँ पर विल नॉट यू कर राइट अब यहाँ पे देख लीजिए इस सेंटेंस को सपोज दिस सेंटेंस इज व्हाट निगेटिव राइट दिस सेंटेंस इज निगेटिव मोड इफ आई वांट टू चेंज तो फर्स्ट अलाप आई विल राइट विल राइट ये आपकी सेंटेंस निगेटिव है तो इसमें नॉट राइट Sir, once time more repeat it. Sir, once time more repeat it. Sir, mute everyone. Rohit. Sir, I cannot understand. Sir, mute everyone. Rohit. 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 Monu. Hello. Hello. Monu. Monu. Beta, there is a lot of noise. So. Sir, first you understand it. Sir, repeat it. क्या बेटा सर पहले दोबारा पहले रिपीट करिए अरे यार चुप रहो सर बिकॉज ऑफ नेटवर्क प्रॉब्लम आई कैन नॉट अंडरस्टैंड सर प्लीज रिपीट वन टाइम मोर राइट क्वेश्चन क्वेश्चन वन प्लीज रिपीट वन टाइम मोर सर राइट यस सर मोनू से राइट सर योर वॉइस इज If you will be quiet mode and noiseless mode, so sure you will listen me and I will also listen to you. So be quiet and listen, please. ये आपको सोच में आया होगा एक आध एग्जाम्पल यहाँ देख लीजिए जैसे आपको फर्स्ट इसमें नीचे दिया गया है राइट योर नेम एन ए एम ई नेम राइट इफ यू वॉन्ट टू चेंज दिस सेंटेंस इन टू क्वेश्चन टेक तो फर्स्ट ऑल ऑफ यू हैव टू राइट हियर Will write ये sentence आपकी जो दिया गया write your name this is the affirmative so also write here short form not and just after you have to write you why or you and just after question tag like this you can write here चलिए ये आपका था अब आगे देखते हैं नेक्स्ट नंबर अब इसमें आपको आना होगा सीधे आइए एक्सरसाइज एच आपको एक्सरसाइज दिया गया एक्सरसाइज एच नंबर है राइट इसमें देखिए फर्स्ट सेंटेंस
A, the question take at the end of the following sentences. ध्यान दीजिएगा, इसमें फर्स्ट सेंटेंस दिया गया है, इट इज वेरी हॉट, राइट। आप इस सेंटेंस को क्वेश्चन टैग में आपको चेंज करना है। ध्यान दीजिए, इट इज वेरी हॉट, दिस इज वेरी सिंपल। आपको फर्स्ट अलाव यू हैव टू टेक द वर्ब, हेल्पिंग वर्ब, जिसको आप ऑक्सिलरी वर्ब भी बोलते हैं। फर्स्ट अलाव आई विल गोइंग टू टेक इज आई एस जस्ट आफ्टर, यू कैन सी हियर दिस इज द अफर्मेटिव, इट मींस हियर इज नॉट यूजिंग ऑलरेडी नॉट, इसमें नॉट का प्रयोग नहीं है। तो आपको यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म आपको क्या लिखना है, नॉट एंड जस्ट आफ्टर सब्जेक्ट, क्या लिखा है सब्जेक्ट में, इट आई टी जस्ट आफ्टर, आपको क्वेश्चन टेक कर देना है लाइक दिस, दिस इज द क्वेश्चन फॉर्म, क्वेश्चन टेक फॉर्म, ऐसे आपको चेंज करना है। अगला नंबर देखिएगा, अभिनय डज नॉट लाइक मिल्क, सेकेंड नंबर आपको दिया गया है, अभिनय अभिनय डज नॉट लाइक लाइक मिल्क, ये आपको चेंज करना है, अभिनय डज नॉट लाइक मिल्क। You already know that this sentence belongs to present indefinite. Present indefinite. और उसमें आपको present indefinite में भी this sentence belongs to negative, right? First of all, I have to take the verb, right? तो इसमें आपको helping verb क्या दे दिया गया, जैसे दिया गया does, does, right? तो इसमें आपने ले लिया does, does, right? Does के बाद first of all you need, what need, if already given the not, I have not used here not, not दिया हुआ, not का प्रयोग नहीं करना है, ये affirmative में change करना होगा। तो आपने does, just after चाहिए आपको क्या चीज, subject, subject is क्या चीज, अभिनव, अभिनय दिया गया है, अभिनय is the name of male, और for this I will use here what, मैं यहाँ पे क्या use करूँगा, just after इसके लिए pronoun मेल दिया है, इस वजह से इसके लिए हम प्रयोग करेंगे ही, डज ही, और जस्ट आफ्टर आपका हो गया क्वेश्चन टेक। यस जय आदित्य वर्मा एंड अदर्स पीयूष एंड ऑल स्टूडेंट्स, यू ऑल वर कंप्लीटली अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टीचिंग यू आर नॉट, इंडिकेट फ्रॉम योर हैंड्स। यस आदित्य एंड जय आदित्य एंड अदर्स, आर्यन गुप्ता, आर यू अंडरस्टैंडिंग, रोहित रोहित आर यू अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग, ओके बेटा राइट। चलिए नेक्स्ट नंबर देखिएगा आप, इफ यू लिसन वेरी केयरफुली श्योर यू विल अंडरस्टैंड, और आज देखिए लाइक दिस अदर्स, अमर इज अ गुड बॉय, अमर इज अ गुड बॉय, राइट। इसको चेंज करना है, फर्स्ट ऑल आपको सिर्फ यही ध्यान देना है दो बातों पे, हमारी सेंटेंस अफर्मेटिव है या नेगेटिव, दिस सेंटेंस इज इन द अफर्मेटिव, राइट, डोंट माइंड, अफर्मेटिव है। फर्स्ट ऑल आई हैव टू टेक द हेल्पिंग वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब भी इसको बोलते हैं, लिंकिंग वर्ब भी इसको बोलते हैं, ध्यान दीजिएगा आप, इज दिया गया है, फर्स्ट अलाव आई विल टेक द क्या चीज, लिंकिंग वर्ब, तो यहाँ पे जैसे इज दिया है, आई विल टेक द इज, वेरी सिंपल, यदि थोड़ा सा आप ध्यान दे दो, दिस इज वेरी सिंपल, इज हो गया जस्ट आफ्टर। अब ये निगेटिव अगर नहीं है तो हम यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में आपको इस तरीके से नॉट कर देना है, शॉर्ट फॉर्म, और जस्ट आफ्टर आई हैव टू टेक या आई नीड द सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इज अमर एंड अमर इज द नेम ऑफ एनी पर्सन स्पेशली मेल, या मेल का नाम दिया हो गया है, और मेल के लिए हमें यूज करना होता है प्रोनाउन, यहाँ पे हमेशा याद रखें सब्जेक्ट के रूप में प्रोनाउन ही आएगा,
और कोई भी नेम वगैरह किसी भी हाल में नहीं आएगा। तो अमर दिया गया इसके लिए प्रोनाउन इस्तेमाल होगा ही एंड जस्ट आफ्टर क्वेश्चन मार्क। तो दिस इज योर आंसर। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं सारे एक्सरसाइज को। मुझे लगता है कि कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए, राइट? आप देखिएगा ये सारे हम आपको करा दे रहे हैं, लगभग कोशिश करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा हो जाए। अगला नंबर दिया है डॉग्स डोंट लाइक कैट्स। देखिए इसमें दिया गया है डॉग्स डोंट लाइक LIKE और आगे लिखा है CATS फुल स्टॉप। डॉग्स डोंट लाइक क्या चीज? कैट्स। अब ये आपको पहचानना होगा, पहचानना भी बहुत जरूरी है कि यह सेंटेंस जो है यानी ये आपका असर्टिव है इंपरेटिव है क्या है, तभी जाकर के कुछ चेंजिंग कर पाएंगे। क्योंकि यह आपका अगर इंपरेटिव है तो आपको अभी बताए थे कि विल और उसके बाद यू या विल नॉट यू या वुड नॉट यू इस्तेमाल करना है। कब करना है? जब इंपरेटिव है। अगर असर्टिव है तो आपको अभी बताए हैं कि इज एम आर या जो भी हेल्पिंग वर्ब है सबसे पहले लेना है। तो हमें सबसे पहले पहचानना हुआ कि व्हिच टाइप दिस सेंटेंस इज। तो दिस सेंटेंस इज इंपरेटिव। इंपरेटिव में क्या दिया गया है? निगेटिव, क्योंकि इसमें क्या लगा हुआ है? डोंट। ये ध्यान दीजिएगा। अब अगली बात देखिएगा, आप इसमें क्या करेंगे? जैसे दिया गया है डॉग्स डू नॉट लाइक कैट्स, तो इसमें आपको दिया गया है डॉग्स डू नॉट लाइक कैट्स। देखिए हमने थोड़ा सा आपको थोड़ा सा मिसिंग कर दिया। दिस सेंटेंस इज नॉट इंपरेटिव, दिस इज द असर्टिव, क्योंकि ये सब्जेक्ट दे रखा ऑलरेडी, हमारा ध्यान इस पे नहीं गया था, डोंट माइंड। तो ये हमारा क्या है? सब्जेक्ट है आपका, ये वर्ब हो गया, ये आपका मेन वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये असर्टिव है। तो जब इसको चेंज करेंगे तो सबसे पहले क्या लिखना है आपको? डू, राइट? ये निगेटिव होने के कारण नॉट का प्रयोग नहीं करना है। उसके तुरंत बाद क्या चाहिए? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में क्या लिखा है? डॉग्स। तो डॉग्स के लिए आपने देखा होगा कई बार कि अगर ये मेल है सब बेली है डॉग्स, तो वहां पे क्या इस्तेमाल करते हैं? ही। या यहाँ पे कैसे दिए? प्यूलर दे दिया गया है, प्यूलर। तो यहाँ पे हम दे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दे का इस्तेमाल नहीं करना चाहें तो इट आई टी इट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट? तो यहाँ पे आप जो है इस तरीके से लाइक दिस आप ऐसे भी कर सकते हैं। डू दे क्वेश्चन टेक, या अगर हम दे का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना चाहें तो आप इसके जगह पे जैसे आप ये कर सकते हैं इट और उसके बाद क्वेश्चन टेक लगा सकते हैं। इन दोनों में से कोई सा एक ओनली वन चाहे आप दे कर दीजिए या इट कर दीजिए। इट का प्रयोग आपको एनिमल्स के लिए भी होता है। अगर ये डॉग्स दिया है बहुवचन है तो उसके लिए जो है आप दे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये सिंगुलर होता केवल डॉग होता तो इसके लिए ही का भी इस्तेमाल होता है। तो जैसे आप चाहें वैसे कर सकते हैं। प्यूलर दिया है दे कर दिया है इट का भी इस्तेमाल हो सकता है लाइक दिस। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट। आगे लिखा है योर कंप्यूटर डज नॉट हैव एन इंटरनेट। योर कंप्यूटर डज नॉट हैव एन इंटरनेट इंटरनेट। ये ध्यान दीजिएगा, इसको हमें चेंज करना है। योर कंप्यूटर डज नॉट हैव इंटरनेट, दिस सेंटेंस आल्सो बिलोंग टू प्रेजेंट इंडेफिनिट, डज नॉट, राइट? अब इसको भी अगर चेंज करना है एज अ क्वेश्चन टेक, फर्स्ट अलाउ आई विल टेक द डज, वेरी सिंपल। डज आप देख रहे हैं निगेटिव है तो नाट नहीं बनेगा, अफर्मेटिव बनेगा। जस्ट आफ्टर यू नीड क्या चीज? क्या चीज आपको आवश्यकता है? सब्जेक्ट का। तो यहां पे योर दिया गया है, योर कंप्यूटर। तो हियर यू कैन सी हियर इज द मेन सब्जेक्ट इज कंप्यूटर,
ये सब्जेक्ट तो पूरा पार्ट है योर कंप्यूटर, बट आई विल यूज हियर द सब्जेक्ट अकॉर्डिंग टू नाउन, राइट? कंप्यूटर, कंप्यूटर इज नॉन लिविंग थिंग्स, राइट? ये निर्जीव चीज है, देयरफॉर आई विल यूज हियर इट, आई टी इट, लाइक दिस, आई टी इट एंड जस्ट आफ्टर क्वेश्चन टेक. तो इस तरीके से आप बना सकते हैं. आई होप दैट यू ऑल विल बी अंडरस्टैंडिंग वेरी इजिली. नेक्स्ट, आगे आपको दिया गया है, पीपुल स्पीक डिफरेंट लैंग्वेज इन डिफरेंट पार्ट ऑफ इंडिया. पीपुल स्पीक different language in different part of India, in different part of India, right? इसको चेंज करना है, ध्यान दीजिएगा. डिफरेंट पार्ट ऑफ इंडिया, पीपुल स्पीक डिफरेंट लैंग्वेज इन डिफरेंट पार्ट ऑफ इंडिया. इसमें आप देख रहे हैं कि दिस सेंटेंस आल्सो बिलोंग टू प्रेजेंट इंडेफिनिट, राइट? अब इसको जो हमें क्या बनाना है, देखिए ये अफर्मेटिव है, दिस सेंटेंस इन अफर्मेटिव, तो आपका योर क्वेश्चन टेक विल बी इन नेगेटिव. फर्स्ट अलाप, आई नीड द क्या चीज, वर्ब. वर्ब आपको चाहिए. जब निगेटिव करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट का, तो उसमें इस्तेमाल क्या होता है बताइए, डू या डज. योर सब्जेक्ट इज क्या जी, प्यूलर. तो यहां पे जो है आप फर्स्ट हालात डू का इस्तेमाल करेंगे, राइट? डू एंड जस्ट आफ्टर निगेटिव नहीं है, तो शॉर्ट फॉर्म यू विल यूज हियर नॉट एंड जस्ट आफ्टर यू नीड क्या चीज, सब्जेक्ट, पीपुल. तो यहाँ पे पीपुल जो दिया गया, दिस इज द इन प्यूलर फॉर्म्स एंड देयर फोर आई विल यूज द प्यूलर प्रोनाउन. और प्रोनाउन उसमें होता क्या है प्यूलर के लिए, दे, टी एच ई वाई, लोगों के लिए दे. तो यू विल यूज हियर टी एच ई वाई, दे एंड जस्ट आफ्टर क्वेश्चन टेक. आप ऐसे बना सकते हैं. आई होप दैट श्योर यू ऑल विल बी अंडरस्टैंडिंग. आप देखिएगा आगे, नेक्स्ट, लेटस प्ले अगेन. देखिए इसमें लेटस के लिए थोड़ा सा आपको चेंजिंग किया गया है, इसको देखना होगा. जैसे दिया गया है कि लेटस, उसके जगह पे आपको करना क्या है, केवल सैल और वी का प्रयोग करना होगा. आपके बुक में दिया गया है, आप देख सकते हैं, इन स्पाइट ऑफ आई एम गोइंग टू स्पेन यू सी हियर द वन एग्जाम्पल. जैसे इसमें आपको दिया गया है सेवन नंबर, लेट अस प्ले अगेन, ए जी ए आई एन, राइट? ये आपकी सेंटेंस है, ध्यान दीजिएगा, लेट अस प्ले अगेन, राइट? तो लेट अस जो दिया गया, लेट अस, इसके लिए आपके बुक में दिया गया पेज नंबर, आपके उसी 12 पे दिया गया, लेटस अगर दिया हो तो उसके लिए हमें यूज क्या करना है, सैल भी आपके बुक में ऑलरेडी दिया गया है. यू कैन आल्सो वंस टाइम स्टडी एट होम अकॉर्डिंग टू नीड, अकॉर्डिंग टू टाइम. हम इसको उसी बेस पे आपको बताने जा रहे हैं. आपको सिर्फ लिखना है सैल भी, लेटस प्ले अगेन. इफ वी वॉन्ट टू दिस सेंटेंस इन टू क्वेश्चन टेक फॉर्म, तो फर्स्ट अलाप ओनली आपको लिखना है साइल एंड जस्ट आफ्टर वी एंड क्वेश्चन टेक, राइट? वेरी सिंपल तरीका है. तो इसी तरीके का आपकी जो सेंटेंस यहां पे दिया गया है, लेट अस प्ले अगेन, तो इसको हम ऐसे ही कर देंगे, साइल वी, और इसमें कुछ करना नहीं है. जो कोई भी सेंटेंस अगर लेटर से प्रारंभ है, तो यू कैन राइट लाइक दिस, सैल वी या जस्ट आफ्टर क्वेश्चन टेक. ये कब अप्लाई करना है,
जब आपका लेटेस्ट दिया होगा तभी ऐसा करना होगा। अगर मान लीजिए यहां पर सपोज ये आस दिया है, ध्यान दीजिएगा, दिस इज वेरी माइनर थिंग्स बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट आल्सो। जैसे आस दिया है, राइट, आस दिया हुआ है, तो जब आस दिया है इसमें मान लीजिए आस के वजह से यहां पे भी हो गया है, ध्यान दीजिएगा, ये लिखा है लेटेस्ट प्ले अगेन, तो लेट के जगह पे तो हमने सेल कर दिया है, लेकिन आस दिया है, आस का सब्जेक्टिव क्या होता है, वी। सपोज मान लीजिए दिया है लेट मी, पी एल ए वाई, राइट, लेट मी प्ले, अगर ऐसा दिया हो तो फर्स्ट ऑल आप यू विल राइट द सेल, राइट, एंड जस्ट आफ्टर सेल, यहाँ पे अस था तो अस का सब्जेक्ट वी हो गया, ऐसे आल्सो हियर गिवन ऑलरेडी मी, और मी का सब्जेक्ट क्या होता है आई, तो यहाँ पे आप कर देंगे आई और जस्ट आफ्टर क्वेश्चन टेक, राइट। और देखिए इस प्रकार का एग्जाम्पल और देख लो, आपको और क्लियर हो जाएगा। जैसे दिया गया आपका लेट हिम, ध्यान दीजिएगा, लेट हिम ई ए टी ईट फूड, जैसे आपको दिया गया है लेट हिम ईट फूड, उसे खाना खाने दो, राइट। इफ यू वांट टू चेंज दिस सेंटेंस एज अ क्वेश्चन टेक, फर्स्ट ऑल आप यू विल राइट हियर द सेल, राइट, एंड जस्ट आफ्टर लेट के बाद आप देख रहे हैं हियर इज ऑब्जेक्ट हिम, और हिम का सब्जेक्टिव केस क्या होता है ही, यू विल राइट हियर ही, एंड जस्ट आफ्टर क्वेश्चन टेक आपने कर दिया। एनी डाउट इंडिकेट, एनी डाउट, यस या नो, श्योर आई विल ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू एंड श्योर यू विल बी अंडरस्टैंडिंग कंप्लीटली देयर। नेक्स्ट सेंटेंस, ये आप आइए थोड़ा सा आपको हम अनम्यूट करते हैं, देखते हैं कि व्हाट इज योर रिएक्शन, यू आर कंप्लीटली अंडरस्टैंड आर नॉट, सो रिप्लाई, बट नो साउंड, साउंडलेस, नो नॉइज, केवल आप सुनिए, जो जरूरी है वो बात आप कहिए, आई विल श्योर लिसन यू। देखिए इसमें दिया है डोंट फॉरगेट टू अटेंड द क्लास, अब देखते हैं इसकी आंसर कितने लोग दे रहे हैं। Who is Mohan Kumar Singh? Yes, don't forget the one minute. Forget to attend. Attend the class. CLASS. Yes, इसको आप बताइए कितने लोग जो है इसको आंसर दे रहे हैं। जरा आंसर, डोंट फॉरगेट टू अटेंड द क्लास, हाउ विल राइट, बोलो बेटा सर, डोंट फॉरगेट टू अटेंड द क्लास। इसमें जो है आपको क्या करना होगा, आपको कमांड वाले में हम बताए दे कि आपको विल यू या विल यू, विल यू, विल यू, विल यू, तो राइट आप ऐसे लिख सकते हैं विल, और ये देखना होगा कि ये निगेटिव है कि नहीं है, अगर निगेटिव है तो आपको नॉट का इस्तेमाल नहीं करना होगा, क्या हो जाएगा विल, और उसके बाद आपको हम बताए दे कि इम्परेटिव सेंटेंस में यू सब्जेक्ट छुपा होता है, तो आप क्या करेंगे विल यू जस्ट एंड जस्ट यू, बोलो बेटा, हेलो, यस सर, यस सर, ये जो बताया जा रहा है विल यू, इसमें कोई डाउट आपके लिए है? नो सर, नो सर। आपके पास बुक अगर हो तो आप 12 पेज नंबर 12 में स्टडी करिए, सब मिलेगा, अभी आपको इसको बताएं। अब आगे देखिएगा और क्या दिया, आप इमेज भेजेंगे ना,
हाँ बिल्कुल भेजेंगे बेटा। अब आइएगा नेक्स्ट नंबर लिखा है इसमें प्लीज कम इन, ये वो विल यू, विल यू यस विल यू दिया गया, प्लीज कम कम इन यस इन दिया गया है। इसमें भी आप सर विल यू, विल यू विल कर दीजिए, विल और आफ्टर यू कर दीजिए, बस आपका क्वेश्चन टेक राइट। तो इस तरीके से आप हेलो बेटा बोलिए अरे हेनी से ना होला सुसु क्या करे आप अच्छा मैंने बड़ हुई से तो पिछवा से इन लोग इस का